हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आई होप कि आप अच्छे होंगे। आज फ्रेंड हम आपको बताने वाले हैं ये डीजे टावर छोटा वाला है, इसमें आवाज नहीं आ रहा, इसमें साउंड नहीं आ रहा है। तो चलिए इसी को आज हम ठीक करके बता रहे हैं। इससे पहले फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं प्लीज मेरे चैनल को एक लाइक और एक सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन बजा दीजिएगा ताकि इस तरीके का वीडियो आप तक। चलिए बिना देरी के आज आपको हम इसको ठीक करके हम दिखाते हैं। पहले फ्रेंड्स हम आपको लाइन दे करके दिखा रहे हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है। चलिए लाइन देते हैं। लाइन आ गया, यहाँ देखिए पैनल में। अब आवाज को बढ़ा के देख रहे हैं, देखिए आवाज एक रत्ती भी नहीं, पूरा साउंडलेस है। तो चलिए पहले इसको हम बाहर से ही ठीक करने का कोशिश कर रहे हैं फ्रेंड। अगर बाहर से हो गया तो ठीक है, ना तब इसको खोल के अंदर से इसको ठीक करेंगे। तो पहले देख लेते हैं इसका वॉल्यूम बढ़ा करके कि आवाज इसका बढ़ता है कि नहीं। अगर आवाज नहीं बढ़ेगा वॉल्यूम से यहाँ बटन से, तब इसको खोल के हम अंदर से ठीक करेंगे। चलिए इसको बढ़ा के देखते हैं। ये देखिए देखिए आवाज बढ़ गया, आवाज बढ़ गया। इसका जो है वॉल्यूम से ही आवाज कम था फ्रेंड। देखिए इस तरीका से ये बाजा ठीक हो गया। देखिए हो गया ठीक। तो आई होप कि अगर आपको समझ में आ गया होगा तो प्लीज मेरे चैनल को एक लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि इस तरीके का वीडियो हम आपको ये लाते रहेंगे। धन्यवाद।